हेलो दोस्तों, ये देखिए मैंने एक एम्पलीफायर लिया है। मॉसफेट में है ये। मैंने इसकी अनबॉक्सिंग करके पहले ही देख ली है। सोचा कि आप लोगों को भी दिखाया जाए। तो चलिए अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं बढ़िया से। ये इसके साथ एक रिमोट आता है। मैं इसको थोड़ा पन्नी के बाहर निकाल लेता हूँ, फिर इसकी वीडियो बनाकर दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए सामने की तरफ से कुछ ऐसा दिखता है। इसमें फैन भी कूलिंग करने के लिए लगा है और पीछे की साइड से दिखाते हैं। ये रहा। ये दो बैटरी की तार हैं और ये 4 पीस अलग अलग है, ऐसे कि ये अलग अलग चैनल के लिए स्पीकर चलाने के लिए वायर है 4। ये ट्रैक्टर और ऑटो वालों के लिए एक वरदान है। बहुत मस्त एम्पलीफायर है ये। यदि आप लोगों को चाहिए तो आप लोग ले सकते हैं इसको। मैं भी इसके अंदर का पार्ट भी दिखाता हूँ आप लोगों को। आपको वीडियो में बने रहिए, वीडियो में बहुत मज़ा आएगा। तो दोस्तों मैं इसको थोड़ा खोल लेता हूँ, फिर इसके आगे की वीडियो आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोग वीडियो में बने रहिए। हमने इसका सारा नट खोल दिया है। अब आप लोगों को दिखाते हैं इसे। ये देखिए, ये बहुत ही मस्त एम्पलीफायर है। ये 10 इंच और 12 इंच के लिए बनाया गया है। यदि आप लोग लेना चाहें तो इसको ले सकते हैं। बहुत ही मस्त एम्पलीफायर है। बजने में भी एकदम लाजवाब बजती है। यदि आप लोगों को इसका रेट जानना है तो आप लोग कमेंट करिएगा। मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। आप अमेज़ॉन से जाके परचेज़ कर सकते हैं। नहीं नज़दीकी कोई शॉप हो तो वहाँ से लीजिए, वहाँ पर सस्ती पड़ेगी ये। ये देखिए इसका लुक कुछ ऐसा निकल के आता है। इसका जो भी ये पावर सप्लाई है, ये जो ऑडियो बोर्ड है, एकदम लाजवाब है। आप इसको ले सकते हैं। आप इसको ट्रैक्टर या ऑटो में लगाएंगे तो इसकी आवाज़ आपको एकदम मस्त कर देगी। ठीक है दोस्तों, अब वीडियो को करते हैं एंड। यदि इसकी टेस्टिंग आप लोगों को देखनी है तो उसको भी आपको कमेंट करना पड़ेगा। मैं इसकी टेस्टिंग आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगा, ऐसे ही लॉन्ग वीडियो बना के।